चलिए, वेरी गुड मॉर्निंग। 22nd क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट वी हैव डन। दो तीन मैंने करवा दिए थे, बाकी मैंने बोला था अपने आप उसके पार्ट्स करना, सम गेटिंग 3 and 4 एंड ऑल दैट। सेकंड पार्ट आई एम एक्सप्लेनिंग, क्वेश्चन नंबर 22nd सेकंड पार्ट। ही सेज दैट स्टूडेंट आर्ग्यूज दैट देयर आर 11 पॉसिबल आउटकम्स, 2 to 11 and 2 to 12, so therefore the probability of each should be 1 by 11. Do you agree with this argument? Justify your answer. आपको पता है वहाँ पे दिया हुआ है sum 2, तो probability 1 by 36. Sum 3 के लिए हमारी probability कुछ और आई थी, right? Sum 4 के लिए probability will different, and when the sum is 12, the probability is altogether different. 1 by 3 आई है 12 के लिए, दी हुई है, कितनी दी हुई है? 1 by 36, and हाँ कुछ एक की हमें निकालनी है, कुछ एक की दी हुई है, 8 की जैसे दी हुई है 5 by 36. Student says that there are 11 possible outcomes, so the probability of each should be 1 by 11. 2 sum get करने की probability 1 by 11 होनी चाहिए, sum as 3 probability should be 1 by 11, sum as 12 probability should be 1 by 11. We will not agree with him because this is happen only in the case आपके पास जितनी outcomes हैं उतनी ही one को उतने के साथ divide करके probability आए, ये तभी होता है when the outcomes are equally likely. जैसे कि आप देखो, when we throw a coin, we toss a coin, we are having head and tail. दो outcomes हैं, head की probability 1 by 2, tail की probability 1 by 2. It happens only in the case when the outcomes are equally likely. और आपने देखा होगा, yesterday I give you at homework कि अगर sum 3 है तो जो outcomes हैं they are different. Sum 3 वाली outcomes कितनी थी देखा, देखो जरा जिसमें sum 3 बन रहा हो कितनी outcomes थी, 2 बन रही थी outcomes, और sum 4 पे outcomes different हो जाएंगी, sum 5 पे outcomes different हो जाएंगी, and so on. So we will write, we disagree that probability of each is 1 by 11 as these outcomes are not equally likely. As these outcomes are not equally likely. अगर तो इन सबके जो possible cases हैं वो same होते, फिर शायद हम कुछ कह देते इसके बारे में. But because they are not equally likely, इसलिए सबकी probability same होना it's not possible at all. Is it okay? Only the equally likely event they have the probability. चलिए. Let us start with question number 23rd. A game consists of tossing a 1 rupee coin 3 times and noting its outcome each time. Coin is tossed 3 times. First of all, let us write the sample space. Sample space likhte hain. Agar aapko 2 wale ka sample space aata hai, HH, HT, TH, TT. If you know the sample space of 2, then you can write from here the sample space of 3 coins. Starting with the first outcome, associate H and associate T. Taking up the second outcome, this is TH, associate H and associate T. Third outcome, HT, associate H, associate T. Last outcome, TT, associate H, associate T. This is the sample space when a coin is tossed 3 times. In this case, the coin is going to toss 3 times. What he says, Hanif wins if all the tosses give the same result. That is 3 heads, 3 tails, and loses otherwise. Calculate the probability that Hanif is going to lose the toss. Ab win kab karta hai? जब या तो सारे हेड आ जाएं,
या फिर सारे फेल आ जाए। तो लूज करने के लिए कितने फेवरेबल रह गए, 1 2 3 4 5 6। सो प्रोबेबिलिटी दैट हनीफ विल लूज इज इक्वल टू फेवरेबल केसेस 6, टोटल 8। Otherwise, we used to say to students that write the formula of the probability, but this time we are not insisting because the formula is not required, only the answer is to be given. Hanji Kirti? Probability that Hanif will lose. Chali. Question number 24. स्टेटमेंट ही पढ़ लू क्वेश्चन की, शायद कहीं काम आ जाए। नहीं, सो आई हैव रिटन द सैंपल स्पेस व्हेन ए डाइस इज थ्रोन टू टाइम्स बिकॉज द क्वेश्चन इज बेस्ड अपॉन दिस। Let us read out the statement. Statement is, a die is thrown twice. What is the probability that 5 will not come up either time? मतलब कि हमें सिर्फ वही वाले outcomes count करनी है जिनमें 5 एक बार भी appear नहीं हो रहा। 5 will not come आइदर टाइम, जिसमें एक बार भी 5 नहीं आ रहा। 5 वाली तो पहले तो 5 वाली लाइन ही सारी काट दो, यही निकल गई क्योंकि इसमें एक बार 5 आ रहा है। ठीक है, तो 6 का 6 हो गई ये। ठीक है, बाकी ये वाली लाइन जो मैंने सर्कल किए हैं, दीज आर द आउटकम्स इन विच 5 इज कमिंग आइदर 1 टाइम और 2 टाइम। सो वी वॉन्ट टू फाइंड द प्रोबेबिलिटी 5 विल नॉट कम। तो कितने बचे बाकी, 25 बचे। सो फेवरेबल केसेस 25, टोटल 36। व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी, हां जी विनीत, व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी दैट 5 विल कम एट लीस्ट 1 टाइम? फ्रॉम सिक्स, देखो जरा एक मिनट, ये काउंट करने की कोई जरूरत नहीं है। एक तरफ हम कहते हैं 5 विल नॉट कम आइदर टाइम, 5 आए ना, दूसरी तरफ हम कहते हैं एक बार 5 आ जाए, कम से कम एक बार आ जाए। बोथ ऑफ द इवेंट आर कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। एक तरफ हम कहते हैं 5 एक बार भी ना आए, दूसरी तरफ हम कहते हैं कम से कम एक बार आ जाए। ना आए, बिल्कुल ही ना आए, उसका नेगोशिएटिव क्या होगा, कम से कम एक बार आ जाए। तो इसका मतलब बोथ बिकम्स कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट। सो इफ यू नो द प्रोबेबिलिटी ऑफ इवेंट, हाउ टू फाइंड द कॉम्प्लीमेंट्री इवेंट्स, 1 माइनस 25 बाय 36। मैं ऐसे करवा रही हूँ, दूसरी तरह से भी बता देती हूँ। अगर आप वैसे काउंट करोगे तो आपको चाहिए एटलीस्ट 1 टाइम। तो ये मैंने सर्कल जो किए हुए हैं यही है जिसमें 5 कम से कम एक बार तो आ ही रहा है, तो कितने बन रहे हैं, 11 बाय 36। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 25। विच ऑफ द फॉलोइंग आर्ग्यूमेंट आर करेक्ट एंड विच आर इनकरेक्ट, गिव रीजन फॉर योर आंसर। इफ 2 कॉइंस आर टॉस्ड साइमल्टेनियसली, देर आर 3 पॉसिबल आउटकम्स, 2 हेड्स 2 टेल्स और 1 ऑफ ईच। देयरफॉर द प्रोबेबिलिटी ऑफ ईच ऑफ दिस आउटकम इज 1/3। बिल्कुल गलत, अभी एक्सप्लेन। जब हम आउटकम्स की बात करते हैं, सैंपल स्पेस की बात करते हैं, हेड टेल, टेल हेड, हेड हेड एंड टेल टेल, 4 आउटकम्स होती हैं। उसने क्या बोला, उसने बोला कि व्हेन वन ऑफ देम इज कमिंग ही इज टेकिंग देम टू बी सिमिलर।
इनको सिमिलर, ये सिमिलर नहीं है, दे आर डिफरेंट. तो इस उसके हिसाब से वो इसको दोनों को सिमिलर कह के टोटल 3 आउटकम्स कह रहा है, पर ये डिफरेंट होती है, इसलिए आउटकम्स क्या आएंगी 1/4. तो हर एक की प्रोबेबिलिटी क्या होगी 1/4. अगर मैं एच डी की प्रोबेबिलिटी फाइंड करना चाहूँ तो फेवरेबल केसेस 1/4, टी एच की 1/4, एच एच की 1/4 एंड टी टी की, आप हर एक की प्रोबेबिलिटी निकाल के दिखा दोगे, दैट विल बी द जस्टिफिकेशन. वैसे अब ये जस्टिफाई वाले क्वेश्चन रहे नहीं है. डाइस थ्रोन, देयर आर टू पॉसिबल आउटकम्स, एन ऑड नंबर एंड एन इवन नंबर, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ऑड नंबर इज 1/2, करेक्ट है? बिल्कुल करेक्ट है. चलिए लेट अस स्टार्ट विद ऑप्शनल एक्सरसाइज 15.2. क्वेश्चन नंबर फर्स्ट 15.2 एक्सरसाइज, फर्स्ट क्वेश्चन वी आर गोइंग टू स्टार्ट विद. टू कस्टमर्स श्याम एंड एकता आर विजिटिंग अ पर्टिकुलर शॉप इन द सेम वीक. दे आर विजिटिंग अ पर्टिकुलर शॉप भूमिका, एम आई ऑडिबल भूमिका? एक भूमिका यहाँ पे भी बैठी हुई है जिसने यस बोला है. चलिए यस, एक्सरसाइज 15.2. श्याम एंड एकता आर विजिटिंग ए पर्टिकुलर शॉप. एक्चुअली आई एम रेजिंग द वॉइस बट स्पीकर इज नॉट शोइंग द साइन. एनी हाउ यस, श्याम एंड एकता दे आर विजिटिंग अ पर्टिकुलर शॉप इन द सेम वीक, Tuesday to Saturday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday and Saturday. 5 days they are visiting a shop. Each is equally likely to visit the shop on the same on any day as on another day. चलो probability किसकी निकालनी है, बात की बातें. जब दो persons, एक मिनट, जब दो persons एक shop को visit कर रहे हैं तो इसका मतलब किसी पे कोई पाबंदी नहीं है कि एक बंदा आ गया तो दूसरा ना आए. कभी कोई दुकानदार कहता है कि एक ग्राहक है दूसरा ना आए, वो कहता है आओ जी आओ जितने मर्जी आओ, कोई सोशल डिस्टेंसिंग की परवाह नहीं है, ठीक है ना. तो इसलिए अगर हम ट्यूसडे एक बंदा अगर आ रहा है तो हम ये नहीं कह सकते कि दूसरा ना आए. सबसे पहले हम इसका सैंपल स्पेस बनाएंगे. देखो कैसे, ट्यूसडे को उठाया, उसके साथ सारे अटैच कर दो, ट्यूसडे के साथ ट्यूसडे, वेंसडे, Thursday, Friday, and Saturday. Why I am doing so? I am by writing it like this. I want to say that हो सकता है शाम जो है वो Tuesday गया और एकता भी Tuesday गई. हो सकता है शाम Tuesday गया और एकता Wednesday, and so on. ठीक है. Next, take W. This is Thursday. W के साथ W, W के साथ TH, W के साथ F, and W के साथ S. हो सकता है जो शाम है उसने वेंसडे विजिट किया और जो एकता है अकॉर्डिंगली ट्यूसडे एंड देन वेंसडे देन थर्सडे फ्राइडे एंड सैटरडे. राइट, देन स्टार्टिंग विद थर्सडे, सारे डेज इसके साथ अटैच करो, ट्यूसडे वेंसडे थर्सडे के साथ थर्सडे, सेम डे भी जा सकते हैं, ठीक है. कोई हाँ प्रोबेबिलिटी निकालेंगे बाद में, पहले सैंपल स्पेस बना लें, ठीक है. सो दिस इज टी एच एफ एंड टी एच एस. अब शाम के लिए फ्राइडे फिक्स कर दो, फ्राइडे फिक्स हो गया तो जो एकता है वो ट्यूसडे भी आ सकती है, वेंसडे थर्सडे फ्राइडे फ्राइडे सैटरडे. अब एस फिक्स कर दो सैटरडे, एस के साथ ट्यूसडे टी यू, एस के साथ वेंसडे, एस के साथ थर्सडे, एस के साथ फ्राइडे, एस के साथ सैटरडे. ये हमारा सैंपल स्पेस बना, ठीक है. So these possible outcomes are there in the sample space. Let us see that of what we have to find the probability. First question is, find the probability that they both will visit the shop on the same day.
probability of visiting shop on same day. एक मिनट यही है सेम डे, तो कितने पॉसिबल हुए? 5. टोटल कितने हैं? कार्तिक, व्हेन आई वाज मेकिंग सैंपल स्पेस आप मुझे कह रहे थे कि मैम सेम डे कह रहा है, सेम डे कह रहा है, आप क्यों निकाल रहे हो? दिस वाज द रीजन कि मेरे को टोटल भी पता हो और सारा सिनेरियो भी पता हो. ठीक है, सेकंड पार्ट इज फाइंड द प्रोबेबिलिटी दैट दे आर विजिटिंग फॉर द डिफरेंट डेज. 25 में से 5 सेम डेज हो गए, बचे कितने? 20. सो प्रोबेबिलिटी ऑफ विजिटिंग द शॉप. ओके, ये थर्ड पार्ट है. चलो ये थर्ड लिख लो, ये फर्स्ट है. डिफरेंट डे, ये थर्ड मैंने थर्ड पे ले कर दिया. सेम सेम हो गया तो डिफरेंट कितने बचे? 20/25. दिस इज 1/5, दिस इज 4. सेकंड पार्ट छूट गया हमारा. लेट अस सी द सेकंड पार्ट. दे विजिट द शॉप इन कंसेक्यूटिव डे. कंसेक्यूटिव इंटीजर्स पता है हमें, वैसे कंसेक्यूटिव डेज क्या आएगा? देखो जरा, ट्यूसडे. हाँ हाँ, दिस इज ट्यूसडे वेंसडे. ऑपोजिट तो आ ही जाएगा, वेंसडे ट्यूसडे. ठीक है, इधर वाले से वेंसडे थर्सडे, देन थर्सडे फ्राइडे, फ्राइडे सैटरडे. हाँ जी, वो भी लेंगे. दे देखो, ट्यूसडे वेंसडे, इसका उल्टा भी हो गया, वेंसडे ट्यूसडे. ठीक है, देन वेंसडे थर्सडे, थर्सडे वेंसडे, कंसेक्यूटिव डेज. थर्सडे फ्राइडे, फ्राइडे थर्सडे, एंड देन फ्राइडे सैटरडे, सैटरडे फ्राइडे. तो कितने हो गए? टोटल 8 हो गए. तो 8/25 कंसेक्यूटिव डेज. इज इट ओके सजल? ठीक है. हाँ जी, उल्टे करके भी देख क्या हुआ राघव? नहीं ठीक, 8 ही आने चाहिए, दोनों तरफ से लेना पड़ेगा हमें इसको. चलिए क्वेश्चन नंबर सेकेंड. बस ट्यूसडे वेंसडे, वेंसडे ट्यूसडे करते रह जाना आप. क्वेश्चन नंबर सेकंड. अब देखो, हमने एक जो जी हमने जितने भी क्वेश्चन किए हमारे डाई पे 6 नंबर्स होते थे, 1, 2, 3, 4, 5, 6. नाउ वी आर हैविंग द डिफरेंट डाई इन क्वेश्चन नंबर सेकंड, व्हिच इज नंबर्ड लाइक दिस, 1, 2, 2, 3, 3, 6. उन्होंने अपने डाइस को अपने अकॉर्डिंगली बना लिया. ठीक है, हमें क्या, हम क्वेश्चन करेंगे. एंड देयर इज अ टेबल व्हिच इज मेड विद सर्टेन ऑपरेशन. लेट अस मेक द टेबल, ऐड करके प्लस का आप कंप्यूटर्स में करते हो ये. वन को उठाया, इसमें ऐड कर दिया, 1+1, 3, 3, 4, यहां पे 2 है, एंड देन 7. 2 को उठाया, प्लस का ऑपरेशन लगा दिया सबके साथ, 2 को फिर से सेम आएगा, 3 को, 6 को. बहुत अच्छे काउंटिंग आती है आपको ऐड करना, अच्छे से नर्सरी फर्स्ट सब किया हुआ. ठीक है, बड़े अच्छे से बताया आप लोगों ने. सो वी हैव डन द ऑपरेशन. 1 प्लस का साइन था, सबने ऐड करके फर्स्ट रो हैज बीन क्रिएटेड, फर्स्ट कॉलम हैज बीन क्रिएटेड. सिमिलरली 2 एडेड टू ईच सेकंड कॉलम एंड सो ऑन. चलिए लेट अस डू क्वेश्चंस एसोसिएटेड विद इट. फर्स्ट पार्ट इज व्हाट इज द प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग इवन स्कोर.
सब में से इवन को चलो हम करते हैं, पहली लाइन में से टू फोर फोर, तीन चार पांच छ, सेवन एट नाइन टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन फोर्टीन फिफ्टीन सिक्सटीन एंड सेवनटीन, ओ सॉरी सॉरी दिस इज ट्वेल्व, एटीन आर द फेवरेबल केसेस एंड द टोटल आर 36. So the probability is 1 by 2 of getting even score. Next, probability of getting score 6. देखो कितनी बार आ रहा है, 1 2 3 4, 4 times. 6 is appearing 4 times, so this will be 4 by 36, 1 by 9. Then at least, अब देखो मैंने at least का concept समझा दिया. At least 6. Sum, एक मिनट, आप देखो पूरे टेबल में ज्यादा से ज्यादा सम कितना है. उसने बोला at least 6. मान लो एक प्लेट में 12 समोसे पड़े हैं, ठीक है, आपको बोला गया है कि कम से कम 6 तो आपने खाने ही खाने, ठीक है, तो 6, ये तो कंडीशन लगी कि आपने 6 तो खाने ही खाने. इसका मतलब ये हुआ, हो सकता है कोई बंदा 7 खा ले, हो सकता है 8, हो सकता है 9, हो सकता है 10, हो सकता है 11, हो सकता है पूरे 12 के 12 खा जाए. इसे ज्यादा खा सकता है, प्लेट में है ही नहीं, कहां से खाएगा. तो इसका मतलब व्हेनेवर वी आर टॉकिंग अबाउट द कॉन्सेप्ट एट लीस्ट वी हैव टू थिंक अबाउट मैक्सिमम, राइट. अगर एटलीस्ट 6 की बात आ रही है तो 6 से स्टार्ट करके आपको अगले वाले सारे काउंट करने पड़ेंगे. सम इज एटलीस्ट 6, यानी कि 7 भी हो सकता है, 7 भी खा सकता है बंदा, 6 खा सकता है, कम से कम 7 भी खा सकता है, 8 भी, 9 भी, 10 भी, 11 भी एंड 12 भी. तो आपने इनमें से बहुत सारी आउटकम्स देखनी है जिसमें 6 आ रहा है सम, 7 आ रहा है, 8 आ रहा है, 9 आ रहा है, 10, 11 एंड 12. देखो सर, 4 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. So how many possible outcomes? 15. And total? 36. ठीक है, टेबल पे कट हो जाए. बताओ मुझे एटलीस्ट का कॉन्सेप्ट समझ आया. कार्तिक जब भी एटलीस्ट के बारे में कहेगा, देखो देखने में लगता है एटलीस्ट कम है, पर हमें तब ज्यादा के बारे में सोचना, ठीक है. At least 6 means कम से कम 6 है, ज्यादा जितने मर्जी. जैसे कि आपको मान लो 40 मार्क्स का पेपर आना है, तो अगर हम देखें 30% तो 12 मार्क्स हो गए, 12 मार्क्स हो गए पासिंग, कम से कम 12 मार्क्स लेने हैं. तो इसका ये मतलब तो थोड़ा कि आप 12 भी लोगे, ज्यादा से ज्यादा कितने ले सकते हो, 40. कोई बच्चा 13 भी ले लेगा, 14 भी, 15, 16, 17, सारी पॉसिबिलिटीज हैं, पर स्टार्टिंग किससे होगी, 12 से, कम से कम 12 आ जाएंगे 40 में से. 12 ये नहीं कह रहे कि हम 40 में से 40 लेंगे, हाँ जी आ जाएंगे 40 में से 40 लो. इसमें क्या एमसीक्यूज हैं, आ जाने नंबर. चलिए क्वेश्चन नंबर 3, राघव अरोड़ा जैसा बच्चा कह रहा है आ जाएंगे 12. चलो क्वेश्चन नंबर 3, 40 आने चाहिए राघव आपके. सिमरप्रीत उठ जाओ वहां से, हाँ उठो केशव आप आगे चलो, उधर चले जाओ. क्वेश्चन नंबर 3, आपको इधर कोई प्रॉब्लम है, बोल रहे हो लगातार आप, हाँ अच्छा मैं पढ़ा रही हूँ, विनीत बुला रही है, किसको सुनना जरूरी है. यस, क्वेश्चन नंबर 3, अ बैग कंटेन्स 5 रेड बॉल एंड सम ब्लू बॉल्स. 5 रेड बॉल, ब्लू बॉल्स को उसको खुद नहीं पता कितनी है, उसको भी नहीं पता, हमें भी नहीं पता. लेट अस सपोज इट टू बी X. Bag is containing 5 red balls, some blue balls. We don't know how many blue balls we are taking it to be X. हमने इसको X लिया. Next देखो. He says if the probability of drawing a blue ball is double that of the red ball, find the number of the blue balls. भूल जाओ कि क्या पूछ रहा है. हम सिर्फ उसने red ball और blue ball की probability की बात की ना, पहले हम probability find करें. पहले total देखो, total हमें हमेशा चाहिए होता है. टोटल हो जाएगा 5 प्लस एक्स, ठीक है.
फाइव इंटू एक्स होगा टोटल, मतलब हमारे पास फाइव टॉफीज है, फाइव और आई तो 25 हो गई, क्या बात, 10 आएंगी, 5 प्लस x, ठीक है, चलो, प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग रेड बॉल, फाइव फेवरेबल केसेस रेड के कितने हैं, 5, टोटल कितने हैं, 5 प्लस x, ठीक है, एंड प्रोबेबिलिटी ऑफ गेटिंग ब्लू बॉल, x फेवरेबल, टोटल 5 प्लस x. अब देखते हैं कि इनके इन दोनों के बीच में हमें रिलेशन क्या दिया हुआ, लेट अस रीड आउट. He says probability of getting blue ball is double than that of the red ball. Blue ball की probability, this is double that of the red ball. According to question, ये मैं नहीं कह रही, ये कौन कह रहे हैं, question, question वाले कह रहे हैं. According to question, probability of drawing ब्लू बॉल इज डबल द प्रोबेबिलिटी ऑफ ड्रॉइंग रेड बॉल. ब्लू बॉल की प्रोबेबिलिटी 2 टाइम्स है रेड बॉल की प्रोबेबिलिटी से, ये हमारी कंडीशन है, ठीक है. सो डिनोमिनेटर बीइंग सेम गेट कैंसिल्ड, सो एक्स कितना आ गया, 10. तो बड़ी चलाकी से हमने ढूंढ लिया कि ब्लू बॉल्स कितनी है, 10, और टोटल कितनी होगी, 15. ऐसे चलो, वैसे वो ठीक कह रहा है, जब ऐसे क्वेश्चंस आएंगे आप ट्रिक्स भी यूज करो तो बेटर है, टाइम सेव होगा. हाँ, ऑप्शंस को पुट करके चेक कर सकते हैं, बिल्कुल ठीक. चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्वेश्चन. A box contains 12 balls out of which x are black. Total balls kitni hai? 12. Aur black kitni hai? X. Total 12 box balls out of which x are black. If one ball is drawn at random from the box, what is the probability that the ball is black? सीधी सी बात, फेवरेबल केसेस ओवर टोटल केसेस, फेवरेबल x, टोटल x प्लस, ओ सॉरी, टोटल 12, टोटल बॉल्स हमें 12 दी हुई है. नेक्स्ट, थोड़ी सी कंडीशन को चेंज करते हुए, इफ 6 मोर ब्लैक बॉल्स आर पुट इन द बॉक्स देन इट विल बिकम x प्लस 6 एंड टोटल विल बिकम 18. Six more black balls are being added, so the number of black balls, it will become x plus 6 and total is 18. The probability of drawing black ball is now double than that of the before. आपकी नई probability देखें जरा, new probability of drawing black ball, this is new one. Favorable cases 18, नहीं x plus 6, total 18. अब वो क्या कह रहा है कि जो ये नई प्रोबेबिलिटी है, इट इज डबल दैट देन दैट ऑफ द प्रीवियस वन. दैट मींस दिस न्यू प्रोबेबिलिटी ऑफ ड्रॉइंग ब्लैक बॉल, दिस इज 2 टाइम द प्रीवियस वन. ओके, कंडीशन अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, द न्यू प्रोबेबिलिटी, इट इज 2 टाइम द ओल्डर वन. So let us do the calculation. This becomes 6. X plus 6 over 18. 6 bhi kat jayega iske saath, 3x. X plus 6 is equal to 3x. 6 is equal to 2x. X comes out to be 3. So what is the number of black balls? What is the value of x? 3. मैंने पूछा था आपसे, फिर आपने क्यों बोला, जब पूछूंगी ना तब आप कभी नहीं बताते हो दिलप्रीत, और जब मैं नहीं पूछती हूँ आप हवा में बोलते रहते हो. हाँ, अब मैंने आपसे पूछना है,
यू विल टेल मी द आंसर. हाँ जी भूमिका है सम डाउट. हाँ जी भूमिका मैम एक बार एट मोस्ट और एट लीस्ट में डिफरेंस बता दो. बता देती हूँ. She says at least वाला कॉन्सेप्ट बता. पिछले साल भी किया था हमने. लिसन एट लीस्ट मान लो एक प्लेट में 5 टोटल समोसे हैं. आप किसी के घर जाते हो 5 पड़े हुए हैं प्लेट में. प्लीज केशव एंड राघव प्लीज आपको इंसिस्ट करते हैं कि एटलीस्ट 2 तो खा ही लो. ठीक है एटलीस्ट 2 कम से कम 2 आपने खाने ही खाने हैं. क्या पता आपको ज्यादा भूख लगी हो. आप 3 खा लो. 4 क्या पता आप इतने भूखड़ हो गए आप पूरी प्लेट ही खाली कर दो. है ना तो मतलब आपके पास जो मैक्सिमम पॉसिबिलिटी है यू कैन गो टू दैट ऑल्सो. सो एटलीस्ट में आगे सोचना होता है. ठीक है दिस वॉज द कॉन्सेप्ट ऑफ एटलीस्ट. एटमोस्ट का भी बताऊंगी. When we'll do extra questions, till then take care.